भाई ये है अपनी RS 200 इसकी मैं आपको 2 साल के बाद इसकी स्टॉक साउंड सुनाने वाला हूँ। आइडल में इसकी आवाज़ कैसी आती है। तो ये इसकी 2 साल के बाद भी आइडल साउंड इतनी पहले भी, और कार भी हम इतना 1500 के करीब रहता है, पता नहीं क्यों, मेरे को भी नहीं बताया। थोड़े टाइम बाद गिर जाता, थोड़ी देर बाद।